अगे वधदिआं ते गल करदे आं अमृतसर दे विच होण वाले G20 सम्मेलन दे मद्देनज़र पंजाब दे विच सुरक्षा जिहड़ी है सख्त कर दित्ती गई है। थां थां ते नाके लगा के पुलिस दे वल्लों वाहनां दी तलाशी लई जा रही है। जलंधर दे विच पैरामिलिट्री फोर्स दीआं 4 कंपनियां तैनात कीतीआं गईआं ने। उधर मुक्तसर पुलिस ने पंजाब हरियाणा बॉर्डर उत्ते नाके लगाए गए ने। तुहानूं इह दस दईए कि डबवरी नूं जाण वाले सारे रस्ते सील कर दित्ते गए ने। तां उत्थे ही हरियाणा ते राजस्थान बॉर्डर उत्ते 19 थावां उत्ते नाके लगाए गए हन। लुधियाणा दे विच 12 थावां उत्ते स्पैशल नाके लगाए गए ने। नीम फौजी दस्ते तैनात हन। सुहाड़ी दी सहयोगी लगातार इस मामले दे विच तस्वीरां सांझे कर रहे ने, अपडेट दे रहे ने। जलंधर, मलोड, लुधियाणा ते बठिंडा तो तस्वीरां जिथे थां थां उत्ते चप्पे चप्पे उत्ते पुलिस तैनात है ते चैकिंग की जा रही है। सुहाड़ी दी कड़ी साढ़े नाल साढ़े दो सहयोगी बन चुके ने, तलवंडी साबो तो मनीष ते नाल ही नवीन लुधियाणा तो बन चुके ने, तां अंकुश बन चुके ने चंडीगढ़ बॉर्डर तो। तिन्नां तां रुक करांगे पर सब तो पहलां गल कर लैने आ मनीष दा। मनीष, ਤੁਸੀਂ ਤਲਵੰਡੀ ਸਾਬੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹੋ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਫਿਲਹਾਲ ਉੱਥੇ ਹਾਲਾਤ ਕੀ ਨੇ, ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਦੇ ਪੈਮਾਨੇ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇਜ਼ੀ ਵਿਖਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕੀ ਕੁਝ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ? बिल्कुल काफ़ी देखो पूरे पंजाब च जिहड़ा G20 समिट नूं लैके जिहड़ा नाकाबंदी की गई है, खासकर हरियाणा बॉर्डर ने जिहड़े राजस्थान बॉर्डर ने उत्थे सख्ती दिखाई जा रही है, चैकिंग की जा रही है। तस्वीरां दिखाना तुहानूं मैं कि इत्थे तलवंडी साबो जिहड़ा हरियाणा बॉर्डर पैंदा कि इत्थे वड्डी तादाद विच ने जिहड़े पुलिस मुलाजम तैनात किए गए ने। पुलिस मुलाजम जिहड़े हरियाणा तरफों आने वाले वाहनों की जिहड़ी चैकिंग कर रहे हैं। आ सड़क आ जिहड़ी मैं तुहानूं दिखा रहा, यह हरियाणा तरफों जिहड़ी आ रही है। हरियाणा तो जो वाहन आ रहे ने जा रहे ने उन्हां दी चैकिंग ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ, ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਾ, ਉਹਦਾ ਸਾਰਾ ਪਤਾ ਜਿਹੜਾ ਐਡਰੈਸ ਆ ਜਿਹੜਾ ਨੋਟ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਨਾਲ ਨਾਲ ਹਰਿਆਣਾ 'ਚ ਵੀ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਦਾ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਜਿਹੜੀ ਸਾਂਝ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਕਸਰ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਵਾਰਦਾਤਾਂ ਕਰਕੇ ਹਰਿਆਣਾ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਹਰਿਆਣਾ 'ਚ ਲੁਕ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਉਸ ਕਰਕੇ ਹਰਿਆਣਾ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਕਾਫੀ ਸਖਤੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈਗੀ। ਖਾਸ ਗੱਲ ਬਠਿੰਡੇ ਦੀ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਬਠਿੰਡਾ ਜਿਹੜਾ ਹਰਿਆਣਾ ਅਤੇ ਰਾਜਸਥਾਨ ਬਾਰਡਰ ਨਾਲ ਲੱਗਦਾ ਹੈਗਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਚੈਕਿੰਗ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਹਰ ਆਉਣ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਵਾਹਨ ਦੀ ਚੈਕਿੰਗ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ, ਪਤਾ, ਐਡਰੈਸ, ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ, ਕਿੱਥੋਂ ਜਾਣਾ, ਸਾਰਾ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਹ ਹਰਿਆਣਾ ਦਾ ਬਾਰਡਰ ਜਿਹੜਾ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੋਂ ਹਰਿਆਣਾ ਨੂੰ ਸੜਕ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮੁੱਖ ਸੜਕ ਇਹ ਜਾਂਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਪੁਲਿਸ ਅਧਿਕਾਰੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਖੁਦ ਉੱਚ ਅਧਿਕਾਰੀ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਵੀ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਅਤੇ ਉਹ ਖੁਦ ਨਾਕਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੈਕਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਆਉਣ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਵਾਹਨਾਂ ਦੀ ਚੈਕਿੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਲਾਸ਼ੀ ਲਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸਮਾਨ ਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਇਤਰਾਜ਼ਯੋਗ ਸਮਾਨ ਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਾਲੇ ਝੰਡਿਆਂ ਦੇ ਖਾਸ ਨਜ਼ਰਸਾਨੀ ਰੱਖੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਵਿਸਫੋਟਕ ਸਮਾਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਾਸ ਨਜ਼ਰਸਾਨੀ ਰੱਖੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਮਨੀਸ਼, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬਣੇ ਰਹੋ, ਸਾਡੇ ਹੋਰ ਸਹਿਯੋਗੀ ਵੀ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਬਾਕੀ ਥਾਵਾਂ ਦਾ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਇਜ਼ਾ ਲੈਣਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਰੁਕ ਕਰ ਲੈਂਦੇ, ਨਵੀਨ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ ਲੁਧਿਆਣਾ ਤੋਂ। ਨਵੀਨ, ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ 12 ਥਾਵਾਂ ਉੱਤੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਨਾਕੇ ਲਗਾਏ ਗਏ ਨੇ, ਨੀਮ ਫੌਜੀ ਦਸਤੇ ਤੈਨਾਤ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਰਾਹੀਂ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਫਿਲਹਾਲ ਉੱਥੇ ਕੀ ਕੁਝ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੋਰ। देखो पूरे पंजाब दे विच अजिहियां तस्वीरां अज नज़र आ रही ने, क्योंकि पूरी तरह ऑपरेशन सील के तहत पंजाब भर के पैरामिलिट्री फोर्स अते पंजाब पुलिस दीआं टुकड़ियां जिहड़ियां ने ओह तैनात कर दित्तियां गईआं ने। 138 जगह पूरे पंजाब दे विच कीता गया, और लुधियाणा दे विच 12 जगह। मैं तस्वीरां सांझियां करनियां चाहांगा लुधियाणा के जगराओ पुल दीआं तस्वीरां ने, क्योंकि G20 जिहड़ा सम्मेलन है 15 तों लैके 17 तक अमृतसर दे विच हो रहा है। ਪੰਜਾਬ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਰਾਮਿਲਟਰੀ ਫੋਰਸ ਔਰ ITBP ਦੇ ਜਵਾਨ ਉਹ ਤੈਨਾਤ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ, ਔਰ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੱਪੇ ਚੱਪੇ 'ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਦੀਆਂ ਟੁਕੜੀਆਂ ਵੀ ਨੇ। ਤਕਰੀਬਨ 12 ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸਖ਼ਤ ਸੁਰੱਖਿਆ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਔਰ G20 ਜਿਹੜਾ ਸੰਮੇਲਨ ਹੈ 15 ਤੋਂ 17 ਤੱਕ ਉਸੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਾਨੂੰਨ ਵਿਵਸਥਾ ਉਸ ਨੂੰ ਕਾਇਮ ਰੱਖਿਆ ਜਾਵੇ, ਸ਼ਾਂਤੀਪੂਰਵਕ ਜਿਹੜਾ G20 ਸੰਮੇਲਨ ਹੈ ਉਹ ਨਿਪਰੇ ਚੜ੍ਹੇ, ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਪੰਜਾਬ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀਆਂ। ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ 12 ਜਗ੍ਹਾ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਜਗਰਾਓ ਪੁੱਲ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ, ITBP ਦੇ ਜਵਾਨ ਹੈ, ਪੈਰਾਮਿਲਟਰੀ ਫੋਰਸ ਹੈ, ਔਰ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦਾ ਭਾਰਤਨਗਰ ਚੌਕ ਹੈ, ਲੁਧਿਆਣਾ ਦਾ ਮਾਡਲ ਟਾਊਨ ਹੈ, ਲੁਧਿਆਣਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਰਤੀ ਚੌਕ ਹੈ, ਕਈ ਜਿਹੜੇ ਸੰਵੇਦਨਸ਼ੀਲ ਇਲਾਕੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਉਹ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਖਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਤੈਨਾਤ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਜਵਾਨ ਵੀ ਨਾਲ ਨੇ, ਸੋ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਸੀਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਤਸਵੀਰਾਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀਆਂ, ਔਰ ਤਲਾਸ਼ੀ ਵੀ ਲਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਆਉਣ ਜਾਣ ਵਾਲੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਦੀ, ਔਰ ਕਈ ਜਿਹੜੇ ਚੌਕ ਹੈ ਉੱਥੇ ਤਲਾਸ਼ੀ ਅਭਿਆਨ ਵੀ ਚਲਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਰੇਲਵੇ ਸਟੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਬੱਸ ਅੱਡੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ
पंजाब पुलिस के जवान पैरामिलिट्री फोर्स आईटीबीपी के जवान जड़े ने वो पूरी तरह नजर बना के रखे हुए ने ताकि जड़ा जी ट्वेंटी सम्मेलन है अमृतसर में जड़ा होने जा रहा है वो शांतिपूर्वक निपरे चढ़े जी। ठीक है हुण राजधानी का रुख कर लें, राजधानी बारे जानना भी बहुत ज़्यादा जरूरी। अंकुश बने हुए ने चंडीगढ़ मोहाली बॉर्डर तो, अंकुश की चल रहा है फिलहाल? वक् वक् थावां ते तां जरूर इसे देखा साडे सहयोगी लगातार अपडेट भी दे रहे हैं, एड्रेसिस जड़े ने नोट डाउन किए जा रहे हैं, कई कुछ होर तरीके दे नाल जांच पड़ताल चल रही है, राजधानी उत्ते विच की कुछ चल रहा है फिलहाल? बिल्कुल कावी, मैं इस वे चंडीगढ़ मोहाली बॉर्डर से मौजूद हाँ जिथे मेरे होर सहयोगियों वालों जिम्मे जानकारी दी गई तस्वीर साझिया की गई, इतने भी तुम्हें तस्वीर साझिया करदा कि इतने भी ठीक उसी तरीके जी नाकेबंदी की गई है क्योंकि जी ट्वेंटी सम्मेलन जिस तरीके पंजाब दे विच होन जा रहे अमृतसर दे विच दो दिन बाद तो उसके लिए सुरक्षा बेहद कड़ी की गई तो इस पंजाब दे विच जी लगातार जी कानून व्यवस्था विगड़ रही है उसके तहत जो नाकेबंदी हुण की जा रही है। जी बाहरी गड्डियां है खास तौर पर जी यूपी दिल्ली राजस्थान स्थान समेत तमाम जिहड़े होर सूबे दी गड्डी उन्होंने उत्ते खास तौर पर नज़र जी रखी जा रही है। तस्वीर तुसीं देखो कि ये जिहड़े चैकिंग अभियान जिहड़ा पुलिस वल्लों चलाया जा रहा है ये अज खास नाके जिहड़े है शहर भर दे विच लगाए गए हैं। तुहानूं दस मोहाली दे विच तकरीबन 46 नाके जिहड़े है वह पुलिस वल्लों लगाए गए हैं। इस तों अलावा चंडीगढ़ पुलिस वल्लों ते नाल BSF दे नाल मिलकर जिहड़ी नाकेबंदी की गई है वक्री वक्री थां ते जिहड़ी है चैकिंग अभियान चलाया जा रहा है। ये तस्वीर तुसीं देखो कि किवें हर आन जाण वाली गड्डी दे उत्ते खास तौर पर जिहड़ी नज़र है की जा रही है, पूरा जी गड्डी की जी है चैकिंग की जा रही है, कागजात चैक किए जा रहे हैं। इस तो अलावा जेकर कोई इन्हों कोई इस तरीके का कोई शक्की लगता है तो वो पूरी पूछ पड़ताल भी की जा रही है, पूरे रिकॉर्ड्स जड़े वो लिखे जा रहे हैं। तो तस्वीर जी चंडीगढ़ मोहाली बॉर्डर की है तुहानू काफी दसदा पंजाब पुलिस वालों अज पूरे सूबे भर के जो तकरीबन 131 ज़्यादा जड़े नाके वो लगाए गए हैं। इस वेले जी चैकिंग अभियान जो बड़ा जोरों शोरों से चल रहे हैं। तस्वीर तुम वेखो ये फेज 8 मोहाली वालों जरा एक नाकाबंदी जी की गई है तो वो इतने चैकिंग अभियान चला के जी जो चलान भी तरह तरह किए जा रहे हैं क्योंकि काफ़ी सारी इस तरह की गड्डियां है जिन्होंने उत्ते जी नंबर प्लेट जी जांची जा रही है। पंजाब पुलिस के कोल खास एक ऐप हैगी है उस ऐप के राही वो नंबर का पूरा वेरवा लिता जा रहा है, पूरा जाँच की जा रही है कि जी गड्डी है वो किदे नाम ते रजिस्टर्ड है कि ओही नंबर प्लेट गड्डी दे उत्ते लगी है क्योंकि पिछले दिन ही इस तरह के काफी सारे केस जिहड़े सामने आए कि नंबर प्लेट गड्डी दी हुंदी बाइक दी हुंदी है तो उसनु गड्डी दे उत्ते लगा के फर्जी नंबर प्लेट लगा के अपराधक किस्म दे जिहड़े लोक है वो इधरों वारदात नु देख के अंजाम दे के निकल जांदे ते हुण ये तस्वीर जिहड़ी हैगी है देख सकदे हो काफी कि किवें जोरदार। ठीक है अंकुश फिलहाल ही थोड़ा बहुत बहुत शुक्रिया, नवीन तुहाड़ा भी बहुत बहुत शुक्रिया, तो तलवंडी साहब तो रिपोर्ट देने लई मनीष तुहाड़ा भी बहुत बहुत शुक्रिया। सो लाइव तस्वीर साढ़े सहयोगियों के वालों साझा की गई कि आखिर तलवंडी साहब लुधियाना तो दूसरे पास चंडीगढ़ मोहाली बॉर्डर उत्ते किस ढंग सुरक्षा के वादा किया गया। सो 15 to 17 मार्च तक G20 सम्मेलन चलेगा अमृतसर होगा जिसनों लैके पूरी तैयारियां की जा रही ने।